हमारे चैनल खान फिशिंग क्लब को सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। वाह जी वाह, वाह जी वाह, माशाल्लाह जी, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। साथ नहीं साथ बैठे हुए देख रहे हैं। कुल 15 चाले हुए थे, जिनमें 13 ये हैं और 2 जो हैं वो ठंडी होने की वजह से वो फ्रीजर में रख दिए हमने। वाह जी वाह, माशाल्लाह। 5-5 केजी के रहू लगे हैं जी माशाल्लाह में आज, माशाल्लाह बहुत आला।